ये सर कुछ होंगे लेकिन ये सवाल जो आप होंगे सिर्फ शादी शुदा अफराद के लिए और सच जवाब देना है पहली शादी तो साहब इनके <laughs> लिए तारीख मॉडर्न लाया मैंने किसको ऐड करना चाहिए मेरी जो हंडी कढ़ाई थी वो हंडी से देशी कढ़ाई बन गई क्योंकि हंडी में जगह कम थी और गोश्त हमारा छह किलो था तकरीबन अभी हमारे सवाल जो होंगे लेकिन ये सवाल जवाब होंगे सिर्फ शादी शुदा अफराद के लिए और सच जवाब देना है पहला सवाल तोकीर साहब तोकीर साहब बीवी की मुठिया ददद समझ गए हफ्ते में कितनी बार तो बात है सच बोलना है हफ्ते में कितनी बार तो बातें हैं क्या तो मारो हो हाँ। ठीक है उसकी टांगों में दर्द हो तो डेली पी नहीं तो महीने में सर रणमरीदी की पहली शादी तो इनके लिए तारीख दूसरा सवाल जगम साहब आपके लिए ये ये आपकी तो नज़र में रन मरीदी है अच्छा दूसरा साहब रान साहब आपसे सवाल है आप सवाल बड़ा इंटरेस्टेड है मिसाल के तौर पे नई नई शादी आपकी हुई है हुई है ना आप बाजार गए बेगम के लिए चपले लेने मेट्रो पे गए सेंटोरस कहीं भी गए जरा सुनिए जी जुती तो चेक करा दें कभी आपने प्यार से पाऊँ में पिलाई है नहीं मैंने आज तक तो कोई ऐसा काम नहीं किया जब भी जाता हूँ बेगम को साथ ले जाता हूँ मैंने सवाल क्या किया है, है? कभी निब बेगम निब को नहीं है। है ना। जी तो अगला सवाल जब तक कोई शहादत नहीं मिलेगी हम सवाल खत्म नहीं करने कभी ऐसा हुआ हो आपकी मिसेस हमारी भाभी उनको जिंदगी दे जितने आप खुश हैं तुम अपने तो आपकी बहुत ज्यादा होंगी कभी ऐसा हुआ हो दिन हो पर आप उनके लिए चाय बना के ले गए हो बट सच हुआ ओ माय ये क्या हो रहा है उसके साथ तीसरा सवाल तीसरा तीसरा सवाल नहीं जब तक नो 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 मेरे ख्याल से अकेले आप बिरनपुरी नहीं तीसरा सवाल देखें मेरे कंबाइंड फैमिली हम कश्मीरी हम हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता तीसरा सवाल तीसरा सवाल तभी तो मजबुरियां हैं वरना किसका दिल नहीं करता तीसरा सवाल बहुत जरूरी सवाल कभी आपने सात कपड़े धोए हैं बेगम के नहीं अल्हम्दुलिल्लाह कभी वाशिंग मशीन अच्छा कभी ऐसा हुआ <laughs> कभी ऐसा हुआ हो कि कपड़े धोए हो सात छत पे ले गए हो बाल्टी उठा के हाँ, ये काम ये ये चीज गाइस तालियां बजाएं पहली शादी वसूल हुई है ये जान नहीं छोड़े थे हां दूसरी शादी तो ये मौजते हैं सबकी तो इसमें नादिर सुनने वाला सर देखें एक बात बताऊं आपको हमारे माशरे में इस चीज़ को गलत समझा जाता है हमारे माशरे में हमारे माशरे में जैगम साहब हमारे माशरे में इस चीज़ को गलत समझा जाता है लेकिन मैं इस चीज़ के हक़ में हूँ कि जो बीवी होती है ना जितने उसके कुक होते हैं उसके भी खाउन के कुछ फ़्राइज़ होते हैं तो अगर आपकी मुश्किल है वो काम आती है तो हमें भी ये करने में कोई ममांज नहीं है हंसी मजाक अपनी जगह हमारे माशरे में बेटी के लिए अलग समझा जाता है और बेटे के लिए अलग बेटी किसी को देते हैं तो ये कहते हैं कि अलग घर रहा और जब बेटी होती है तो उसे क्या कहते हैं कि ये बेटी के हमारे बेटे के साथ रहे बहू सब की नुकरानी बनकर रहे मैं इसके बिल्कुल ख़िलाफ़ हूँ

ये तो हमारे जो थे चीफ जस्टिस से उनसे सवाल पूछा गया तो उस शायद उसने भी यही कहा था कि मैं यहाँ का चीफ जस्टिस हूँ लेकिन बीवी के सामने मेरे पसीने निकल जाते हैं <laughs> तो अब अगला जो सवाल वो होगा शकील अब्बासी साहब से अब्बासी साहब सच बताइएगा झूठ नहीं बोलना यहाँ पर ये वीडियो इनकी बेगम तक भी जाएगी हमारी भाभी तक जरूर लेके जाएंगे अगर झूठ बोला सवाल आपसे ये है के, कभी ऐसा हुआ कि कुछ पा के आदमी बीवी लेके गए घर में जब गठे रहते हो माँ बाप के साथ सच बताना नहीं फैमिली <laughs> <अम्ड़ी> है <laughs> कभी कभी ऐसा हुआ हो कि आपने कहा काल करके उधर जाना मैं ऊपर फहूंगा ले जाना अंदर <laughs> सुना मेरी जो बात ये हमारे माशरे की अक्सी हो रही है आज सर अक्सी मैं सब देखें सीरीज पूछ रहा हूँ हुआ कभी ऐसा नहीं नहीं कभी आपने ऐसा हो कि शहर में कुछ चीज डाल के बैगम के लिए लेके गए उसका मूड खराब हो नहीं जी नहीं कभी आपने ताज़ी करके मनाया और यहाँ नहीं नहीं ये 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 अच्छा पहले आप मुझे सच सच पठान फैमिली से बिलोंग करते हैं अब्दुल अजीज साहब अच्छे कसाई भी हैं आज बकरे में जो सारी की सारी कटिंग इन्होंने की है तो छुरी छुरी लेके आए थे तो आप अजीज साहब से ये सवाल है कि पुठानों की फैमिली में अक्सर ये होता है कि जो पठान लोग होते हैं वो थोड़ा बीवी को सख्ती में रखते हैं मतलब होता है मुझे ये बताएं कि कभी ऐसा हो कि बीवी ने आपको कमरे में घर तो वाले मुझे ये करते है। बताना गुस्सा <laughs> यार छोड़ यार अजीज़ देखत तो मैं कजिया यहां करती हूँ मेरे सर में दर्द है आए पता नहीं पता <laughs> जी साहब देखिए जी आजम भाई आपकी बात में तो है दो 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 दो। आपने कहा है कि पठान लड़कियों को सख्ती सक, से रखते हैं हाँ। और सवाल आप मेरे से ये कर रहे हैं कि है। कभी तुम्हें उस तालियां तड़ो तालीयां तालीयां मतलब क्या है ये मतलब देखिए एक बात बताऊं आपको खाऊनी बीवी में सर। ये भी ये, भी ये सर, ये भी सर।, भी सर। ए, मेरी, मेरी शादी को सात साल हो गए अल्हम्दुलिल्लाह ये सब तजर्बे में कर चुका हूँ अब मैं पूछ रहा हूँ तालियाँ तालियाँ को बड़े प्यार से रखते हैं और उनकी बीबियां भी उनको प्यार से रखती है अपने को सर जगम साहब आप सब शादी शुदा बने सच्ची बताना कभी ये मुमकिन है कि बीवी आपको कभी ये ना कहे कि मैं टांगू मतलब मूड तो बनता है ना ऐसा हो सकता है ये मुमकिन ही नहीं जो ये कह रहे हैं क्या कहेंगे आपका तजुर्बा तो ज्यादा है बनना अलग बात तो होती है ऐसा ऐसा नहीं बाबा जी भाईजान ये बंदा दूसरी शादी की है और इसकी भी आप बाबा जी से पता कर आखिरी सवाल आखिरी सवाल बाबा अच्छा सबसे पहले एक बात बाबा इस प्रोग्राम के ऑनरेबल गेस्ट सर इनको तालियां बजा के इनको दरम्यान में मोहम्मद साहब प्लीज आए सर प्लीज सर सर ये बीवी से डरते हैं सर आए प्लीज आए किए उन्होंने बीवी से पूछा नहीं है सर सर तालियां तालियां इस बात से तालियाँ